हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू A1 ट्यूटर। फ्रेंड्स, आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं एसएससी CHSL 2019 के टीयर 1 के रिजल्ट के रिगार्डिंग में कि आपका आज रिजल्ट पब्लिश होगा कि नहीं होगा। इसके रिगार्डिंग में ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आ चुकी है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे ऑफिशियल पेज को ओपन करके रखा है। दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं स्टेटस दिया गया है कि कब आपका रिजल्ट पब्लिश किया जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग स्टेटस रिपोर्ट एज ऑन 5/9/19 ऑफ रिजल्ट टू बी डिक्लेयर्ड बाय द कमीशन। तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे में चले आना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंबाइंड हायर सेकेंडरी 10+2 लेवल एग्जामिनेशन 2018 पेपर 1। तो जो रिजल्ट है आपका घोषित होने वाला का डेट दिया गया है 11/9/2019, यानी कि आज ही के दिन डिक्लेयर होने वाला है। लेकिन फिर यहाँ पे देख सकते हैं एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है एसएससी की ओर से, इंपॉर्टेंट नोटिस कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल का। तो जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरह का पीडीएफ आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे डायरेक्टली दिखा गया है फ्रेंड कि इंपॉर्टेंट नोटिस कंबाइंड हायर सेकेंडरी 10+2 लेवल एग्जामिनेशन। तो फ्रेंड आपका जो रिजल्ट है कल पब्लिश किया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कैंडिडेट ऑफ कंबाइंड हायर सेकेंडरी 10+2 लेवल एग्जामिनेशन 2018 में नोट दैट रिजल्ट ऑफ द टीयर 1 एग्जामिनेशन विच वाज टू बी डिक्लेयर्ड 11/9/2019 विल नाउ डिक्लेयर ऑन 12/9/2019 आफ्टर 7 PM पॉजिटिवली। तो आपका फिर आज जो रिजल्ट डिक्लेयर होने वाला था CHSL का, अब आपका जो रिजल्ट है 12 सितंबर यानी कल 7 बजे के बाद पब्लिश किया जाएगा। ये है आज का ऑफिशियल अपडेट। आपका जो भी रिजल्ट बताया जा रहा है बहुत सारे चैनल पे कि आज रिजल्ट पब्लिश हो गया है, रिजल्ट देख लीजिए, तो ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड। आप लोग देख सकते हैं कुछ देर पहले यह ऑफिशियल अपडेट आया है कि आपका जो CHSL का जो रिजल्ट है फ्रेंड वह कल पब्लिश किया जाएगा। यहाँ डायरेक्टली दिया गया आफ्टर 7 PM पॉजिटिवली। तो वीडियो पसंद आया हो तो जरूर से जरूर लाइक करें। आगे के लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही बेल आइकन दबा सकते हैं। ओके।